देखो फ्रिज आ गया। फ्रिज तुम इसमें मेरा दूध रख लो। ठीक है चिंटू, अभी जमाता हूँ। अरे वाह, ये तो एक आइसक्रीम बन गई। फ्रिज क्या तुम खुद में मेरी चॉकलेट रख सकते हो? ठीक है, तुम्हारी चॉकलेट मैं अभी जमाता हूँ। अरे वाह, ये तो एक चॉकलेट केक बन गया। प्लीज मेरे फ्रूट भी रख लो ना। ठीक है, मैं अभी तुम्हारे फ्रूट जमाता हूँ। लेकिन उससे पहले आप लोग बताओ, आपको पैसा चाहिए या मम्मी का प्यार? जो लोग मम्मा से प्यार करते हैं वो वीडियो को थम्स अप करके फॉलो का बटन दबा दो। तो फ्रूट जूस बन गया। वाह।